गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज डेट है 8/9/2020। क्लास हमारी एलकेजी है। सब्जेक्ट हमारा इंग्लिश का है। पेज नंबर लेसन नंबर 6 है। पेज नंबर 17 और 18 में आपको साउंड ऑफ वोवल को दिए हुए हैं। पहले मैं आपको साउंड ऑफ वोवल को करा चुकी हूँ। आज हम करेंगे इनमें फिल इन द ब्लैंक्स। इस तरह से करना है। आज फिल इन द साउंड ऑफ वोवल ओ। इसमें क्या करना है, हमें इस तरह फिल करना है ओ। यहाँ पे दिया साउंड ऑफ वोवल